एटमॉस्फेयर था, फिर एरोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, एक्सोस्फेयर का था। हम जैसे ग्लाइडिंग कर सकते हैं। चाउमीन देना प्लीज। इतना में क्या होगा, और थोड़ा हो जाएगा ना, पेट भर जाएगा ना। अरे इतना में थोड़ी कुछ होगा, हो जाएगा तो बहुत है। इतना में कौन सा पेट भरेगा। एक और एक और ना, हो जाएगा। तो नीचे गिर गया, नहीं आ गया, और एक ठीक है हो जाएगा। तो अगेन